मिस्टर संदीप प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है संदीप जी। अगर आपके पास 1 मिनट का समय हो तो प्लीज फोन उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर संदीप भाई प्लीज पिकअप द कॉल। आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए हैं संदीप जी। कृपया करके 1 मिनट समय निकालकर बात कर लीजिए ना। संदीप भाई प्लीज पिकअप द कॉल।